गुड आफ्टरनून, मैं डॉक्टर साई डेंटलिस्ट तरीका से। अगर आपके बच्चे आप रेगुलर तरह से कंप्लेन कर रहे हैं कि जब वो सुबह उठते हैं उनके यहाँ पे जॉ में इस साइड पे पेन हो रही है, तो उसको बिल्कुल भी नजरअंदाज मत करिए। ये हो सकता है कि रात को आपके बच्चे को नाइट ग्राइंडिंग या दांत कटकड़ाने की दिक्कत हो। आज के वक्त में जहाँ स्कूल में और हर जगह पढ़ाई का स्ट्रेस रहता है, बहुत से बच्चे नाइट ग्राइंडिंग करते हैं, दांत कटकड़ाते हैं, जिससे वो सुबह उठते हैं तो उनके यहाँ पे जॉ में पेन होता है। तो आप उनको क्लिनिक में लाइए और उनका अप्लायंस लगाइए ताकि वो हैबिट से बचें और उनकी दर्द खत्म हो।